पता नहीं कौन कुलच्छनी बहू मिल गई है, दिन भर सोती रहती है, काम न काज के दुश्मन अनाज के। लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। कल सुबह सुबह जब मैं बर्तन मांजूंगी बहुत ही ना, मजा आने तुम वाला आके है। बोलना लाओ माँ मैं मांज देता हूँ, क्या पता इस बेशरम को कुछ शर्म आ जाए। अरे माँ ये तुम क्या कर रही हो? लाओ मैं धो देता हूँ। अरे नहीं बेटा मैं धो रही हूँ। दो माँ मैं धो देता हूँ। अरे नहीं बेटा मैं धो रही हूँ। अरे माँ मेरे होते हुए आप काम करो, अच्छा नहीं लगता। अरे बेटा कोई बात अरे नहीं। इसमें झगड़ने की क्या बात है? अगर इतना ही माँ बेटे को बर्तन मांजने का शौक है तो 15 दिन तुम मांजो, 15 दिन तुम मांजो।